मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में दिए गए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि मेरे आने वाले सभी वीडियो के अपडेट्स आपको सबसे पहले मिलते रहें। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं नीलमगर। आज हम बनाएंगे माइक्रोवेव में नान खटाई। उसके लिए हमने लिया हुआ है 1 कप हमने मैदा ली हुई है, 1 कप सूजी ली हुई है, 1 कप हमने देसी घी लिए हुए हैं। इसकी जगह आप बटर भी यूज़ कर सकते हैं। 2 टीस्पून हमने लिया हुआ है बेकिंग पाउडर, 1 टीस्पून इलायची पाउडर लिया हुआ है। 1 कप हमने दूध लिया हुआ है, दूध हम रिक्वायरमेंट के हिसाब से डालेंगे। 1 कप हमने पिसी हुई चीनी ली हुई है, 1 कप बेसन लिया हुआ है, 10 से 15 हमने बादाम लिए हुए हैं जिनको हम बारीक काट लेंगे। सबसे पहले एक बड़ा बाउल लेंगे और उसमें हम घी को ऐड करेंगे। पिसी हुई चीनी भी ऐड कर देंगे और इसको अच्छे से हम फेंट लेंगे। विस्कर की हेल्प से हम इसे स्मूथ होने तक बीट कर लेंगे। 3 से 4 मिनट तक हम इसी तरीके से इसको विस्क कर लेंगे जिससे ये अच्छे से स्मूथ हो जाए। घी और चीनी को हमने बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम सभी ड्राई इंग्रेडिएंट्स को मिक्स कर लेंगे। एक बड़ा बाउल लेंगे, बेसन ऐड करेंगे, मैदा, सूजी, बेकिंग पाउडर, इलायची पाउडर, सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सभी चीज़ों को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम थोड़ा थोड़ा करके इसमें ऐड कर देंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ऐड कर देंगे इसमें सारा और इसको डो तैयार कर लेंगे। सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसे हाथों की हेल्प से एक डो तैयार कर लेंगे। हमें बस इतना ही डो इसका तैयार करना है, हमें इसे बहुत ज़्यादा गूंथना नहीं है, पूरी के आटे की तरह। अब हम माइक्रोवेव को कन्वेक्शन मोड पर 160 डिग्री के लिए प्रीहीट होने के लिए छोड़ देंगे। अब हम इसकी नान खटाई तैयार कर लेंगे। हमने डो में मिल्क ऐड नहीं किया है, हमारा डो ऐसे ही तैयार हो गया। अगर आपको लगता है कि आपका डो ड्राई है तो आप इसमें दूध मिक्स कर सकते हैं। हम इन्हें हल्के हाथों से बनाएंगे। सभी बॉल्स को नान खटाई की शेप देते हुए हम इन्हें तैयार करके माइक्रोवेव से प्लेट में रख लेंगे। नान खटाई का एक बैच हमने तैयार कर लिया है, एक हमारा रह गया है, एक हम बाद में करेंगे। अब हम इस पर ड्राई फ्रूट ऐड करेंगे। हमने लिए हैं इसके लिए बादाम, इनको हमने काट लिया है। आप अपनी पसंद का कोई भी ड्राई फ्रूट इसमें लगा सकते हैं। हल्का सा प्रेस कर देंगे जिससे ये इसमें सेट हो जाए। सभी को हमने ड्राई फ्रूट लगाकर तैयार कर लिया है। अब हम इसे बेक करने के लिए छोड़ेंगे। माइक्रोवेव हमारा प्रीहीट हो चुका है। अब हम इसे 20 मिनट के लिए बेक करने के लिए रख देंगे। लो रैक्स में सेट करेंगे।
नान कटाई हमारी अच्छे से बेक हो चुकी है। अगर आप इनका डार्क कलर चाहते हैं इससे भी ज़्यादा तो आप इसको 1 से 2 मिनट के लिए और बेक कर लें। हमने इनको अलग निकाल लिया है। अब हम इन्हें प्लेट में ट्रांसफ़र करेंगे और सेकंड बैच भी इसी तरीके से बनाकर तैयार करेंगे। बाकी बच्ची को भी इसी तरीके से बना लेंगे हम। हल्के हाथों से इसे बाइंड करेंगे और रोल करेंगे। सभी नान कटाई को बनाकर हमने तैयार कर लिया है। अब हम इनको माइक्रोवेव में 160 डिग्री पर 20 मिनट के लिए बेक कर लेंगे। सेकंड बैच को भी हमने माइक्रोवेव से निकाल लिया है। इनको हमने हल्का सा ठंडा कर लिया है। ये भी अच्छे से बेक हो चुकी हैं। बहुत ही अच्छी नान कटाई बनकर हमारी तैयार हो चुकी है। बहुत ही अच्छा कलर आया है इन पर। बहुत ही अच्छी क्रिस्पी हुई है हमारी नान कटाई। अगर आपको हमारी ये रेसिपी अच्छी लगती है तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। थैंक यू।